सो हेलो एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का जो वीडियो होने वाला है वो किसी प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग या फिर रिव्यू नहीं होगा। ये हम एक बात करेंगे LG विंग के ऊपर। जो LG विंग के ओनर्स हैं उनके साथ एक इशू आ रही है कि उनको लग रहा है कि उनका फ़ोन ख़राब हो गया, 30,000 रुपये बर्बाद हो गए। क्योंकि फ़ोन के इस सेक्शन के अंदर यहाँ पे कुछ उनके नॉइज़ आ रही है, क्रीकिंग नॉइज़ वगैरह। तो फिर आज उसके बारे में बात करते हैं, क्या ये सही में कोई इशू है, ये एक डिज़ाइन फ्लो है या फिर उनका फ़ोन ख़राब हो चुका है। सो लेट्स बिगिन। तो असल में क्या है ये प्रॉब्लम। जो LG विंग फ़ोन है उसके अंदर एक मूविंग मैकेनिज़्म है, एक मैकेनिकल पार्ट है। जब आप स्क्रीन को स्विवल करते हो तो फिर ये स्क्रीन जो है वो एक हिंज के ऊपर डिपेंडेंट होता है। जब कभी भी आप स्क्रीन को स्विवल करोगे वो एक हिंज के ऊपर डिपेंडेंट है टर्न होने के लिए। अब वो हिंज कैसे काम करता है, वो हिंज मेटल के दो फ्लैप्स हैं जो इस तरीके से लगे हुए हैं। जब भी आप स्विवल करोगे तो ये फ्लैप्स इस तरीके से मुड़ जाते हैं। ये फ्लैप्स इस तरीके से मुड़ेंगे और ये जो फ्लैप्स हैं ये रेविटेड हैं आपस में, मतलब कि आपस में स्क्रूड नहीं है। तो फिर वाइब्रेशन की वजह से इनके बीच में, अगर आप सोच रहे होगे कि वाइब्रेशन की वजह से इनके बीच में कोई स्पेस आ गया हो या गैप आ गया हो, वैसा नहीं है। ये मेटल की पीसेस हैं, ये इस तरीके से लगे रहते हैं। जब कभी भी आप फ़ोन को स्विवल करते हो तो फिर ये ऐसा होता है, ये ऐसे हो जाता है। तो अब ये एक्चुअल में काम कैसे करता है। यहाँ पे दो स्प्रिंग्स लगे होते हैं, दो अलग अलग स्प्रिंग्स हैं जिनकी इक्वल टेंशन है, जो कि एक दूसरे के मूवमेंट को कैंसिल कर देते हैं, एक दूसरे की टेंशन को कैंसिल कर देते हैं, जिसकी वजह से आप ये स्मूथ मूवमेंट देख पाते हो। ये स्मूथ मूवमेंट वरना नहीं होता, ये काफ़ी जिटरी मूवमेंट होता, ये स्मूथ मूवमेंट नहीं होने वाला था। अब बात करें कि क्या असल में इशू है LG विंग के अंदर। तो फिर LG विंग की, जैसा कि आपको पता होगा, एक स्विवल फ़ोन है, तो इसके फ़ोन के स्क्रीन्स के बीच में गैप होना ज़रूरी है। ये जो गैप है समय के साथ बहुत थोड़ा माइन्यूट बढ़ा है, लेकिन इट्स नॉट दैट ऑफ अ बिग प्रॉब्लम। गैप होना ज़रूरी है स्क्रीन के बीच में। LG ने यहाँ पे एक प्लास्टिक फ्रेम लगाया है थ्रू आउट द स्क्रीन, यहाँ पे ऊपर भी, जिससे कि जो मोशन हो वो स्मूथ हो और ये नीचे वाली स्क्रीन के ऊपर कोई स्क्रैचेस ना आए। लेकिन जैसे हमने यहाँ टेम्पर्ड ग्लास लगाया हुआ है यहाँ पे, या फिर स्क्रीन प्रोटेक्टर जो बॉक्स के अंदर आता था, तो उसके ऊपर सर्कुलर स्क्रैचेस हैं थोड़े। मूविंग फॉरवर्ड अगर बात करें कि असल में क्या प्रॉब्लम है इस फ़ोन के साथ, तो इस फ़ोन के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये एक डिज़ाइन फ्लॉ है LG के फ़ोन के साथ कि ये आप समय के साथ आगे बढ़ते हुए ये यहाँ से आवाज़ करने लगता है। लेट मी शो यू, 1 मिनट। यहाँ मेरा माइक्रोफोन मैंने रख दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि असल में कैसी नॉइज़ या फिर कैसी आपको फीलिंग होती है यहाँ पे। 1 मिनट। तो फिर ये जो नॉइज़ है ये इस फ़ोन के इस सेकेंड हेमिस्फीयर के अंदर है। यहाँ पे इतने पूरे पार्ट में नहीं आता, सिर्फ इसमें आता है। इसका रीज़न पता नहीं क्यों क्या है, क्योंकि सिर्फ इसी पार्ट में आता है, इधर नहीं आता, जो भी है। लेकिन इसका सिर्फ और सिर्फ एक यही रीज़न है कि जो ये स्प्रिंग्स लगे हुए हैं, जो ये हिंज मैकेनिज़्म है, इसके अंदर क्या हुआ है कि इसका सिंपल सा कंक्लूजन ये है कि जो हिंज मैकेनिज़्म है इसके अंदर क्या हुआ है कि समय के साथ साथ इस्तेमाल करते हुए इसके अंदर एक छोटा सा गैप आ गया है, थोड़ा गैप आ गया है, और प्ले होना ज़रूरी है इसके अंदर। इसके अंदर अगर प्ले नहीं होगा और कभी भी ये फ़ोन ड्रॉप करता है, क्योंकि ये पतली सी एक स्क्रीन है, ये पतली सी स्क्रीन है, अगर इसके अंदर प्ले नहीं होगा ये एकदम रिजिड हो जाएगी। तो अगर ये फ़ोन कभी भी ड्रॉप होता है तो फिर स्क्रीन के टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कोई भी चीज़ जितनी ज़्यादा रिजिड होती है, कोई भी चीज़ जितनी ज़्यादा रिजिड होगी वो उतनी ही ज़्यादा फ्रेजाइल होती है। अगर ये चीज़ कभी भी गिरती है और इसकी स्क्रीन थोड़ा इसमें गिव ना हो या फिर स्क्रीन के अंदर थोड़ा फ्लेक्स ना हो तो फिर ये ऑब्वियसली टूट जाएगा। तो फिर क्या आपका फ़ोन ख़राब है अभी? तो नहीं, आपका फ़ोन ख़राब नहीं है। ये LG का एक डिज़ाइन फ्लॉ है जो कि हर फ़ोन में कंसिस्टेंट भी नहीं है। सपोज़ आपने ये फ़ोन ख़रीदा, आपके फ्रेंड ने भी फ़ोन ख़रीदा, उसके साथ ये इशू नहीं आ रही है, आपके साथ आ रही है, तो ये LG का बहुत बड़ा डिज़ाइन फ्लॉ है इस फ़ोन के अंदर। इस इशू के अंदर कंसिस्टेंसी नहीं है दी LG विंग में, और इसका मैं आपको प्रूफ देने वाला हूँ कि ये जो नॉइज़ प्रोड्यूस होती है इसके बीच में, ये सिर्फ और सिर्फ गैप की वजह से है। यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे होगे शायद कि इस फ़ोन के अंदर बहुत छोटा सा गैप है, जो कि समय के साथ ऑब्वियसली थोड़ा बढ़ गया है। मैं आपको एक प्रूफ देने वाला हूँ कि सिर्फ और सिर्फ गैप की वजह से ही आपको नॉइज़ आती है। वन साइड ऑफ द हिंज इज़ अटैच टू द स्क्रीन एंड द अदर साइड इज़ अटैच टू द मेन बॉडी ऑफ द फ़ोन। तो जब आप इसको प्रेस करते हो
तब उस हिंज के अंदर गैप है वो रिड्यूस हो रहा है, और जब भी मेटल और मेटल आपस में रगड़ खाएंगे तो ऑब्वियसली वो साउंड प्रोड्यूस करेंगे। अब मैं इसका आपको प्रूफ देता हूँ कि सही में गैप की वजह से ऐसा है या फिर गैप की वजह से नहीं है। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ पेपर्स हैं, कुछ नॉर्मल पेपर्स हैं मेरे पास, वाइट पेपर्स। तो फिर अब देखते हैं, वेट अ सेकेंड। जैसा कि मैंने कुछ पेजेस इंसर्ट कर दिए हैं इस गैप के बीच में, मैंने कुछ पेजेस इंसर्ट किए हैं। इतना डीप नहीं गया है कि वो स्क्रीन को टच करे और डैमेज पहुँचा दे, लेकिन इतना है कि स्पेस को मैं फिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। इन दोनों की स्क्रीन के बीच में जो स्पेस है मैं उसको फिल करने की कोशिश कर रहा हूँ, और फिर देखते हैं दबाने से नॉइज़ आती है कि नहीं आती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अभी इसमें, वेट अ सेकेंड, इसमें अभी भी है नॉइज़, आपको पता नहीं आ रही होगी कि नहीं, लेकिन मुझे वाइब्रेशन ज़रूर फील हो रहा है इसके अंदर, क्योंकि अभी ये पूरी तरह से फिल नहीं हुआ है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब इस फ़ोन में इस हेमिस्फेयर में इतनी दूर में कोई गैप या फिर कोई वाइब्रेशन या कोई मतलब आवाज़ नहीं आ रही। इसको दबाने के ऊपर कोई आवाज़ नहीं महसूस होती मुझे, या फिर वाइब्रेशन नहीं फील होता। वो वाइब्रेशन अभी भी फील हो रहा है मुझे, लेकिन कब? जब मैं इस एरिया के पास आता हूँ जहाँ पे कोई डैम्पनिंग नहीं है, अंदर में कोई फीलिंग नहीं है। तो अब उस स्पेस को पूरी तरह से भरने की कोशिश करते हैं। तो अब फाइनली मैंने इसकी स्पेस को भरने की कोशिश की है पेपर के साथ। इस पेपर की कुछ इतना मोटा पाव, इतनी मोटाई होगी, बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है। तो अब मैंने गैप को फिल करने की कोशिश की है। अब दबा करके देखते हैं कि आवाज़ आती है कि नहीं। अब आवाज़ बिल्कुल चली गई है इस फ़ोन के अंदर से, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही। अब आवाज़ बिल्कुल चली गई है फ़ोन के अंदर से, एकदम आवाज़ नहीं आ रही इसके अंदर से, एकदम आवाज़ नहीं आ रही, ये फ़ोन दब नहीं रहा। ये इस बात का प्रूफ है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ इस गैप की वजह से ही इस फ़ोन के अंदर आवाज़ आती है। फिर से आने लगी अभी, वेट अ सेकेंड। जैसा कि आप सुन पाए होंगे आवाज़ वापस आने लगी, और ये आवाज़ जो है वो सिर्फ उसे इतनी दूरी में है। तो फिर आपका फ़ोन ख़राब नहीं है, उस फ़ोन के बीच में गैप होना ज़रूरी है। उस फ़ोन के अंदर जो भी फंक्शनैलिटी है उसको होल्ड करने के लिए उस गैप का होना ज़रूरी है। अगर वो गैप नहीं होता तो फिर इस स्विvel मैकेनिज्म के अंदर स्मूथनेस नहीं होगी, और उस गैप के होने की वजह से वो जो स्प्रिंग्स है, जो स्प्रिंग्स की दो लीव्स हैं, उनके बीच में अगर स्पेस होता है कोई क्लोजिंग या फिर ओपनिंग मैकेनिज्म के लिए, तो फिर वो स्पेस जब डिक्रीज़ हो रहा है और मेटल से रगड़ खा रहा है तो फिर वो आवाज़ प्रोड्यूस हो रही है। तो फिर पूरे वीडियो का कंक्लूजन यही हुआ कि एक LG का डिज़ाइन फ्लॉ हो गया ये, कि LG ने अपने फ़ोन के बीच में कोई स्पेसिंग या फिर स्पेसिंग वो नहीं दिया, स्टफ़ नहीं दिया। कुछ अगर इसके अंदर LG दे देते जो कि इसके बीच में जो स्पेस है उसे कम्प्लीटली फिल कर देता, तो फिर ये इशू ना आती। और आपके फ़ोन में अगर ये है और दूसरे के फ़ोन में ऐसा नहीं है, तो फिर इसका सिर्फ और सिर्फ ये मतलब है कि उसने अभी इस स्विvel को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया। समय के साथ साथ उसके फ़ोन में भी ये इशू आ जाएगी, क्योंकि हर फ़ोन का मैकेनिज़्म एक तरीके से सेम है। तो एट द एंड ऑफ द वीडियो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, अगर आपके फ़ोन में ये इशू आती है तो परेशान ना हो, आपका फ़ोन ख़राब नहीं है। सो दैट्स ऑल फॉर द डे। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग माई वीडियो। यू आर वॉचिंग सीकिंग टेक। सी यू अगेन।